और ये मैं की आवाज हमारे अंदर से निकली, कोई हमें 1 मिनट नहीं रखेगा, भूलो मत। कोई 1 मिनट नहीं अपने घर में रखेगा, हम कितने ही प्यारे हैं, ऐसा तो हमारा प्रेम है दुनिया में। रखेगा? फिर हम क्यों नहीं ये समझते कि जिस कार्य है तो माए वो कार्य करें, और वो सबसे पहले क्यों नहीं रखें? हमारा इस दुनिया में क्या संपत्ति हमारी क्या है? ये मकान, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें,